Hello student, how are you all? Now we will start our next chapter, that is the magnetic effect of current. Okay, in the previous chapter electricity we have studied about the electric current, what is electric current, how the conductor gets the electric current, how the electric current passes through the conductor and the alloys, and many things we have studied. And also we have studied one effect of current. The one effect of current is the heating effect of current. Okay, now current has the three effects. One is the heating effect of current that we have studied. One is the chemical effect of current, okay, that you basically study in chemistry. And now we have the magnetic effect of current. What is this magnetic effect of current? Now, so you have a conductor, okay, you have a conductor, and if you have a current, मान लीजिए कोई conductor है, उसमें current है, current is going either up or down. So is any magnetic field around the current carrying conductor? क्या इसके आसपास कोई magnetic field होगी? Is there any magnetic field around this current carrying conductor? This is basically about the magnetic effect of current. Okay. Now for that, there was one experiment observed by the Ostern in 1820. He performed an experiment basically. And he observed some effect around a current carrying conductor. What was that effect? Okay. So that was the famous Ostern experiment. What he did, he took a wire and he took a battery and a key. Okay. And he passes the current through this battery or cell. So there is the I current. The I current is flowing from point A to point B and then to the negative terminal of the battery. Okay, then he put a magnetic needle. Now what is this magnetic needle? Magnetic compass. It is a one magnetized needle. Ye jo hoti hai ek magnetized needle hoti hai. It is a one magnetized needle. It shows basically the poles of the magnet basically. Okay, this is the north pole and this is the south pole. ये एक magnetized needle होती है जो poles के according या magnetic field के according हम ये बोल सकते हैं magnetic field के according क्या होती है vary होती है. Okay, इसमें होता है ये वाली जो needle होती है it shows the north pole and this needle it shows the south pole. When you bring a magnet, so what it gives the deflection. नॉर्मली अगर आप इसको ऐसे देखें तो ये भी डिफ्लेक्शन देती है बिकॉज ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड ऑफ द अर्थ. अर्थ है, इसके आसपास मैग्नेटिक फील्ड है, उसके कारण ये क्या करती है, डिफ्लेक्शन देती है. नाउ दिस गिव्स अ रिफ्लेक्शन ओके इन द मैग्नेटिक फील्ड. बेसिकली व्हाट इज मैग्नेटिक कंपास? मैग्नेटिक कंपास गिव्स द रिफ्लेक्शन इन द मैग्नेटिक फील्ड बेसिकली इट इज. ओके सो व्हाट ही टुक द मैग्नेटिक नीडल एंड ही पुट अराउंड दिस वायर. इस वायर के पास में उसने रखा. इनिशियली सपोज देर इज अ नो करंट, मान लीजिए कि बैट सेल ओपन है, कोई भी करंट नहीं है. सो इट दिस पोजिशन, दिस इज द पोजिशन ऑफ द नीडल, दिस इज द पोजिशन ऑफ द नीडल. एंड व्हेन एज द करंट पासेस, करंट जैसे फ्लो हो रहा है ए से बी पे जा रहा है, तो मैग्नेटिक नीडल गिव्स द डिफ्लेक्शन. मैग्नेटिक नीडल ने जैसे करंट पास हुआ, मैग्नेटिक नीडल ने क्या किया, डिफ्लेक्शन दिया. Okay, then what he did, he changed the polarity. Now negative here and positive here. So change kara, negative idhar kara, positive idhar kara, and the direction of the current is just reversed. Current ki direction, pehle current A to B ja raha tha, now the current is flowing from B to A. And then he observed that there is a deflection, still there is a deflection in the magnetic needle but in the opposite direction. So magnetic needle mein jo deflection hua, वो क्या हुआ, अपोजिट डायरेक्शन, द डिफ्लेक्शन इन द अपोजिट डायरेक्शन. देन ही ओपन द सर्किट, ही ओपन द सर्किट एंड देन देयर इज अ नो करंट. देन ही ऑब्जर्व दैट देयर इज अ नो डिफ्लेक्शन इन द नीडल, नीडल में कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं हुई. जब करंट एक साइड जा रहा था तो मैग्नेटिक नीडल ने एक साइड डिफ्लेक्शन दिया, और जब करंट दूसरी साइड जा रहा था तो मैग्नेटिक नीडल ने दूसरी साइड डिफ्लेक्शन दिया. ओके so what he observed that in this experiment that there is a magnetic field around a current carrying conductor.
किसी कंडक्टर के आसपास क्या होती है, मैग्नेटिक फील्ड होती है। कोई भी करंट कंडक्टर होता है जिसमें से करंट पास हो रहा है, तो इट क्रिएट्स द मैग्नेटिक फील्ड। वी कैन से इट क्रिएट्स द मैग्नेटिक फील्ड ओनली इट हैज द करंट। इफ इट हैज नो करंट सो देयर इज अ नो मैग्नेटिक फील्ड। अगर करंट नहीं है तो मैग्नेटिक फील्ड नहीं बनेगी। ओके, सो दिस इज द एक्सपेरिमेंट। ही ऑब्जर्व दैट ड्यू टू द करंट द मैग्नेटिक फील्ड इज क्रिएटेड बेसिकली। ओके, नाउ वी विल स्टडी व्हाट इज बेसिकली मैग्नेटिक फील्ड इज। तो ये एक्सपेरिमेंट है, ऑस्टेड एक्सपेरिमेंट। ओके, यू शुड रिमेंबर दिस। ओके, इट इज ऑल्सो गिवन इन योर बुक, यू जस्ट रीड इट। दिस इज द फर्स्ट एक्सपेरिमेंट विच एक्सप्लेन्स द इफेक्ट ऑफ मैग्नेटिक इफेक्ट अराउंड अ करंट कैरिंग कंडक्टर। ओके, देन व्हाट इज द मैग्नेटिक फील्ड। मैग्नेटिक फील्ड को आप कैसे समझ सकते हैं? यू कैन टेक, यू हैव सीन द मैग्नेट, आपने मैग्नेट देखे होंगे। You have seen the magnet. Magnet has two poles, north pole and south pole. You all know very well. Now, have you observed there is a one force around this magnet? इस magnet के आसपास आपने कोई force observe करी है? या आपने इस तरह से देखा होगा कि यदि आप कोई एक iron piece लाते हो, यहाँ से कोई iron piece लेकर आते हो north pole या south pole की तरफ, तो ये iron piece जो होता है वो क्या हो जाता है? Attract हो जाता है। The iron piece is attracted towards the magnet. Or if you bring the another magnet, okay, so you bring near it, it either repel or it attract. जो आपने कोई दूसरा magnet लेकर आएंगे आप, तो अगर आप same pole ला रहे हो तो repel करेगा, opposite pole ला रहे हो तो attract कर लेगा. So what basically here is that in this region you are experience a force. ठीक है, magnet के आसपास आप एक force को experience कर रहे हो. Because of this force, the iron is attracted, the other magnets are attracted or repelled. So there is a one force around this magnet. Now, what is this force? This force is called as the magnetic force. This force ko hum bolte hain magnetic force. Koi bhi cheez mein displacement kyun hota hai? Because of the force. Okay, ye humne 9th padha hai ki displacement is caused due to the force. So if around a magnet if there is a force is experienced, what this force is called? This force is called the magnetic force. Okay, the force around a magnet, the force experienced around a magnet is called the magnetic force. Ab jis region mein ye magnetic force lag rahi hai, the region around the magnet where the magnetic force is experienced is called the magnetic field. Okay, magnetic field kya hogi? The region around magnet where magnetic force can be experienced is called magnetic field. ठीक है, तो वो रीजन तो आपको ध्यान रखना है, मैग्नेटिक फील्ड होती क्या है। मैग्नेटिक फील्ड इज द रीजन वेयर द मैग्नेटिक फोर्स कैन बी एक्सपीरियंस्ड। तो ये बात हमने करी मैग्नेट के लिए, मैग्नेट के बारे में हम और स्टडी करेंगे, लेकिन पहला भी हमको पढ़ना है करंट से रिलेटेड टू करंट। ओके, सो व्हाट हैपन हियर एज गिवन इन द ऑस्टेड एक्सपेरिमेंट। Now, as given in the Oster experiment, that is, there is a magnetic force around the current carrying conductor going to bring, जैसे यहाँ पे एक आपका current carrying conductor है, and if you bring the needle, this needle gets deflected. यही है आपका Oster experiment. तो जैसे आपने देखा कि magnet के पास में जब आप iron लेकर आते हैं या कोई आप दूसरा मैग्नेट लेकर आते हैं तो अट्रैक्ट या रिपेल करता है, ठीक है, आयरन होता है तो अट्रैक्ट करता है। उसी तरह से यहाँ देखा गया कि करंट कैरिंग कंडक्टर है, उसके आसपास जब आप मैग्नेटिक नीडल को लेकर आते हो तो मैग्नेटिक नीडल में डिफ्लेक्शन होता है। मैग्नेटिक नीडल में डिफ्लेक्शन क्यों आता है? बिकॉज देयर इज एक्सपीरियंस अ मैग्नेटिक फोर्स। यहाँ पे एक मैग्नेटिक फोर्स एक्सपीरियंस हो रही है, ठीक है। अगर मैग्नेटिक फोर्स एक्सपीरियंस हो रही है तो इसका मतलब क्या है? देयर इज अ मैग्नेटिक फील्ड अराउंड अ करंट कैरिंग वायर। ओके, एंड दिस शोज द मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट।
क्यों हो रहा है? क्योंकि करंट है। अगर इसमें करंट नहीं होगा तो मैग्नेटिक फोर्स एक्सपीरियंस होगी नहीं। तो यहाँ पे क्या है, करंट है, इस करंट के कारण मैग्नेटिक फोर्स एक्सपीरियंस हो रही है एंड दैट इफेक्ट वी आर ऑब्जर्विंग एन इफेक्ट एंड दिस इफेक्ट इज नोन एज द मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट। नाउ व्हाट इज द पैटर्न ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड अराउंड अ करंट कैरिंग वायर दैट वी विल सी। ओके, सो व्हाट इज द पैटर्न अराउंड अ करंट कैरिंग वायर? सो दिस इज द वायर एंड द करंट इज फ्लोइंग हियर। यहाँ पे क्या हो रहा है, करंट फ्लो हो रहा है। अब इसके आसपास क्या बन रही है, मैग्नेटिक फील्ड बन रही है। अब मैग्नेटिक फील्ड कैसे बन रही है, हाउ इज द मैग्नेटिक फील्ड इज कॉन्ड, इसका पैटर्न क्या है? तो इसके आसपास ये देखा गया है कि जो मैग्नेटिक फील्ड बन रही है वो क्या बन रही है, इट इज सर्कुलर। ओके, मैग्नेटिक फील्ड इज सर्कुलर। अब आपको एक एक्टिविटी दी है आपकी बुक में कि आप एक कार्डबोर्ड लो, ठीक है, ये एक्टिविटी आप पढ़ सकते हो बुक से। यू टेक अ कार्डबोर्ड एंड इन दिस कार्डबोर्ड यू फिल द आयरन फिलिंग। आप क्या करो, आयरन फिलिंग डालो और आयरन फिलिंग कार्डबोर्ड के बीच में होल करो एंड यू पुट अ वायर एंड थ्रू द वायर यू कनेक्ट द बैटरी एंड यू पास द करंट थ्रू द वायर। ओके, एंड देन वॉट एवर द आयरन फिलिंग्स इज देयर इन द कार्डबोर्ड यू जस्ट जेंटली टैप द आयरन फिलिंग्स एंड यू विल ऑब्जर्व दैट दिस आयरन फिलिंग्स अरेंज इन अ सर्कुलर पैटर्न। द आयरन फिलिंग्स विल अरेंज इन अ सर्कुलर पैटर्न। दिस शोज दैट द मैग्नेटिक फील्ड इज सर्कुलर अराउंड अ करंट कैरिंग वायर। किसी भी करंट कैरिंग वायर के आसपास जो मैग्नेटिक फील्ड होती है वो क्या होती है, सर्कुलर होती है। दिस इज द एक्टिविटी। ओके, नाउ सो दिस इज द पैटर्न ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड अराउंड अ करंट कैरिंग वायर। अच्छा, इसमें जो आपको सर्कल्स दिख रहे हैं, ये आपको सर्कल्स दिख रहे हैं यहाँ पे वर्टिकली, बट बेसिकली ये सर्कल्स वर्टिकली नहीं है, दिस सर्कल्स आर हॉरिजॉन्टली। ये जो सर्कल्स होते हैं ये क्या होते हैं, हॉरिजॉन्टली होते हैं, लाइक दिस। ओके, लाइक दिस हॉरिजॉन्टली। आपको सर्कल्स कैसे दिख रहे हैं, इस तरह से दिख रहे हैं, दिस आर द सर्कल्स यू आर डूइंग, बट बेसिकली दिस सर्कल्स आर लाइक दिस, ये सर हॉरिजॉन्टल है, ये सर्कल, ये पहला सर्कल, फिर नेक्स्ट सर्कल, फिर नेक्स्ट सर्कल, ये इस तरह से क्या बन रहे हैं, यहाँ पे सर्कल्स बन रहे हैं। ये आपने लिया, एक आपने सीडी रख दी, तो ये सीडी कैसी होगी, सर्कुलर। ये एक्चुअली मैंने इसलिए ऐसे बनाया क्योंकि बोर्ड पे अपन यहाँ पे 3D नहीं बना सकते हैं, ठीक है। बेसिकली ये जो बोर्ड जो है वो 2D है और हम अब जो हम पढ़ रहे हैं जिसमें मैग्नेटिक फील्ड आएगी वो आपका होगा 3D, ठीक है। तो यहाँ पे जो है मैग्नेटिक फील्ड इस बोर्ड से बाहर आ रही है और इस बोर्ड के अंदर जा रही है, तो दिस इज द मैग्नेटिक फील्ड। ओके, तो ये आपकी होगी मैग्नेटिक फील्ड। अब मैग्नेटिक फील्ड इज अ वेक्टर क्वांटिटी, यू नो वेरी वेल व्हाट इज अ स्केलर क्वांटिटी, व्हाट इज अ वेक्टर क्वांटिटी। मैग्नेटिक फील्ड जो होती है वो एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, ठीक है, वेक्टर क्वांटिटी होती है, तो इसकी एक डायरेक्शन होती है। अब उसकी डायरेक्शन क्या होगी, दैट वी हैव टू फाइंड आउट। उसके लिए एक रूल है, दैट इज नोन एज द राइट हैंड थंब रूल, ठीक है, इसको हम बोलते हैं मैक्सवेल राइट हैंड थंब रूल। अब ये रूल क्या बोलता है कि जिस डायरेक्शन में करंट है उस डायरेक्शन में आपका थंब होगा। द डायरेक्शन ऑफ द करंट विल बी द डायरेक्शन ऑफ द थंब और द थंब विल पॉइंट टू द डायरेक्शन ऑफ द करंट एंड द डायरेक्शन इन विच द फिंगर्स विल कर्ल, द डायरेक्शन इन विच द फिंगर्स विल कर्ल दैट विल बी द डायरेक्शन ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड। अब देखते हैं यहाँ पे करंट ऊपर क्यों जा रहा है। अब यहाँ पे पहले आप यहाँ ऑब्जर्व करेंगे एंड फिर यू विल ऑब्जर्व हियर। नाउ हियर द दिस फिंगर्स आर कमिंग आउट, ठीक है, आप देख रहे हैं ये फिंगर्स जो ये बाहर की ओर आ रही है, तो इसमें जो डायरेक्शन होगी वो क्या होगी, बाहर आउटसाइड, ठीक है। और अगर आप इधर देखें तो यहाँ पे जो है द फिंगर्स आर गोइंग इनसाइड, तो डायरेक्शन क्या होगी आपकी, so you can say this is the direction of the magnetic field। अब इसको और दूसरा तरीका represent करने का है, it is coming out of the board, so for that we will represent, you will represent the dot, ठीक है, हम dot और cross का use करेंगे यहाँ पे। अगर magnetic field out of the board आ रही है या out of the paper आ रही है तो we will represent the dot, and into the board or into the
पेपर देन इट इज अ ठीक है. यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड है दिस इज आउटसाइड एंड दिस इज, तो ये क्रॉस और डॉट का ध्यान रखेंगे. दिस इज डॉट आउटसाइड एंड दिस इज क्रॉस इनसाइड. ओके नाउ टेक द अनदर केस व्हेन द करंट इज गोइंग डाउन. द करंट इज गोइंग डाउन, तो करंट नीचे क्यों जा रहा है. ठीक है, नाउ करंट इज गोइंग डाउन, सो नाउ यू विल यूज दिस रूल. नाउ दिस साइड द फिंगर्स आर कमिंग आउट, सो द डायरेक्शन ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड विल बी आउटसाइड एंड हियर इट विल बी इनसाइड. सो हियर वी विल रिप्रेजेंट बाय डॉट, हियर वी विल रिप्रेजेंट बाय क्रॉस. तो देखिए आप मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन, सॉरी करंट की डायरेक्शन चेंज होने से मैग्नेटिक फील्ड की जो डायरेक्शन है वो क्या हो गई, चेंज हो गई. ठीक है, यहाँ पे आपकी करंट की डायरेक्शन चेंज होने से मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन भी क्या हो गई, चेंज हो गई. अब ये हमने जो वायर्स लिए थे ये वर्टिकल लिया है, ठीक है, वर्टिकल वायर्स लिए हैं और करंट देखा ऊपर जा रहा है नीचे जा रहा है. वी कैन ऑल्सो टेक द हॉरिजॉन्टल वायर. ओके, वी कैन टेक द हॉरिजॉन्टल वायर एंड द करंट इज गोइंग आइदर फ्रॉम लेफ्ट टू राइट और राइट टू लेफ्ट. So what will be happen? The same rule you have to follow. The same rule you have to follow like this. Okay? So यहाँ पे जो है current बाहर की ओर आएगा, sorry magnetic field बाहर की ओर आएगी और magnetic field अंदर की ओर आएगी. Okay? So इसको आप cross नहीं करेंगे. तो ये रूल कैसा है, ये जो होगा ये बाहर की ओर आएगा आउटसाइड एंड इट इज, ठीक है. सो दिस इज द मैग्नेटिक फील्ड अराउंड अ करंट कैरिंग वायर, स्ट्रेट वायर. तो ये चीज आप ध्यान रखेंगे. अब हम क्या करते हैं, इसमें इस वायर को सर्कुलर कर देते हैं. ठीक है, जो वायर है इसको आपने क्या करा, सर्कुलर कर दिया. नाउ द करंट हियर इट इज आई. नाउ द इन द केस ऑफ द सर्कुलर द करंट मे बी आइदर क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज. ठीक है, करंट या तो क्लॉकवाइज हो सकता है या एंटी क्लॉकवाइज हो सकता है. अभी आप देख रहे हो करंट जो है यहाँ पे आपको एंटी क्लॉकवाइज मिलेगा. सो फॉर दैट यू विल कंसिडर द टू पॉइंट. ओके, जैसे मैंने यहाँ पे एक टू पॉइंट कंसिडर करा, एक यहाँ पे करा. ओके, एंड देन आई हैव कंसिडर द One point here. Now, अब यहाँ पे जो सर्कुलर वायर होता है अगर इसके आप छोटे छोटे पार्ट्स करें, अगर एक सर्कल है उसके आप छोटे छोटे पार्ट्स करें तो यू विल गेट अ स्ट्रेट लाइन. ठीक है, जैसे आप यहाँ देखें, यहाँ पे ये जो एक मैंने छोटा सा एलिमेंट लिया है, छोटा सा सर्कल का पार्ट लिया है, ये क्या है, एक सर्कल जो पार्ट है ये इट इज इक्वल टू अ लाइन. ठीक है, इफ यू divide the circle into small parts, you will get a straight line. ठीक है, आपको एक line element मिल जाएगा. तो यहाँ पे मैंने एक element लिया है, एक straight line ली है, यहाँ पे भी एक straight line ली है. अब आपको magnetic field बनाना है basically. तो यहाँ पे आपको rule वही use करना है, Maxwell right hand thumb rule. Okay? तो यहाँ पे आप देखेंगे कि current इस element में current किधर की हो जा रहा है. तो यहाँ पे आप देखेंगे तो इसमें current राइट की तरफ है, करंट ऐसे है और इधर करंट इस तरफ है, क्योंकि वायर में जो करंट है वो कौन सा है, एंटी क्लॉकवाइज है. तो द करंट इज इन दिस डायरेक्शन एंड हियर इन दिस डायरेक्शन. तो सेम रूल यू विल फॉलो. नाउ यू विल पुट द थंब इन द डायरेक्शन ऑफ द करंट एंड दैट. तो ये होगा आपका, इसमें आपको क्या बनाने हैं, वही कॉन्सेंट्रिक सर्कल. यहां भी आपके कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स बनेंगे. ओके, नाउ यू हैव टू टेल द डायरेक्शन. ओके, आपको क्या बताना है यहाँ पे, डायरेक्शन.
तो यहाँ पे जो डायरेक्शन आई हो किधर की ओर आएगी, करंट की डायरेक्शन इधर, तो फिंगर्स जो हो रही है बाहर की ओर आ रही है, सो दस दिस फिंगर्स आर आउटसाइड, सो दिस इज द मैग्नेटिक फील्ड अराउंड दिस वायर ड्यू टू दिस एलिमेंट। अब ऊपर वाला देखते हैं, ये जो है आपका करंट इधर की ओर जा रहा है, तो फिंगर जो हो रही है वो किधर की ओर आ रही है, बाहर की ओर, सो दिस। So this is the direction of the magnetic field around a circular current carrying wire. कोई भी circular current carrying wire के कारण जो magnetic field की direction होती है वो इस तरह से होती है। थोड़ा सा complicated आपको लग रहा होगा तो इसको आप बना के देखेंगे। चलिए अपन और इसको दूसरे तरीके से बना के देखते हैं। ये आपने लिया वायर, अब हम जो एलिमेंट लेते हैं वो यहाँ लेते हैं, ओके। लेट अस टेक द एलिमेंट हियर, ओके। एवरी पॉइंट देयर इज अ एलिमेंट, दिस इज द एलिमेंट, करंट एलिमेंट, यू कैन टेक एनीवेयर। अब इसमें करंट मान लीजिए क्लॉकवाइज जा रहा है, तो यहाँ पे करंट ऊपर जाएगा, यहाँ पे करंट नीचे जाएगा, तो यहाँ पे आप सर्कल बनाएंगे, ठीक है। ध्यान रखना है आपको ये लाइंस को आपको इंटरसेक्ट नहीं करना, क्यों नहीं करना इसका रीजन भी आएगा आगे। तो देख अब यही रूल लगाएंगे आप, ठीक है, तो इसके कारण आ जाए, यहाँ पे भी आप चाहो तो बना सकते हो। ओके नाउ इसमें डायरेक्शन ऊपर की ओर है, तो यहाँ बाहर की ओर आएगी, यहाँ अंदर की ओर जाएगी, और इसमें जो डायरेक्शन होगी ये करंट नीचे आ रहा है तो यहाँ बाहर की ओर आएगा और यहाँ अंदर की ओर। सो दिस इज द मैग्नेटिक फील्ड अराउंड अ करंट कैरिंग सर्कुलर कॉइल, ठीक है। करंट कैरिंग सर्कुलर कॉइल के कारण जो मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे क्रिएट होगी, दिस इज द पैटर्न। तो आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे कि किस तरह से मैग्नेटिक फील्ड बनती है, ओके। सो वी हैव स्टडीड द पैटर्न ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है, किसी सर्कुलर वायर के अराउंड मैग्नेटिक फील्ड कैसे बनती है, किसी स्ट्रेट करंट कैरिंग वायर के अक्रॉस मैग्नेटिक फील्ड कैसे बनती है, ये हमने क्या करा इसमें, इन दिस स्लाइड वी हैव स्टडी, ओके ओके। सो नेक्स्ट वी विल स्टडी अबाउट द मैग्नेटिक फील्ड थ्रू अ सोलेनोइड, ओके।